आजकल सर्दियों का मौसम है। छोटे छोटे बच्चे बीमार हो जाते हैं जिनको हम किसी भी तरह की कोई दवाई नहीं देना चाहते, डॉक्टर के पास नहीं ले जाना चाहते। उनको खांसी, रेशा, बुखार, बलगम जैसी समस्या आती है। ठीक है, तो उनके लिए क्या करें भाई? बहुत ही आसान नुस्खा है, सभी बना सकते हैं। छोटे छोटे बच्चों से लेकर हम 1-2 साल के बच्चों को इसे दे सकते हैं बिना किसी समस्या के। हमने क्या करना है कि 1 या 2 गिलास हमने पानी के उबालने के लिए रखने हैं। पानी को अच्छी तरह से उबालने के बाद उसमें से जो भाप निकलती है, स्टीम निकलती है, वो अपने बच्चों को दो। यही उनके लिए एक दवाई का काम करेगा। खांसी, रेशा, जुकाम जैसी समस्या भाई 1 दिन में ठीक हो जाएगी।